मैम, मुझे सुबह उठते ही गले में खराश, छींके आना और सर बहुत भारी हो रहा है, तो इसके लिए आप मुझे कुछ बताना चाहेंगे? हाँ जी, अगर आपको भी ऐसी परेशानियां हो रही हैं, बदलते हुए मौसम और बढ़ते हुए प्रदूषण के साथ ये परेशानी बढ़ रही है, सुबह उठ के बहुत सारी छींके आना, सर भारी लगना, श्वास लेने में दिक्कत, गले में दर्द जैसी परेशानी, तो इसको इग्नोर मत करिए, टेक इट सीरियस। बिकॉज ये सारी प्रॉब्लम अगर आपको भी है तो आपको भी धीरे धीरे एलर्जिक राइनाइटिस एंड कॉमन कोल्ड एंड कफ की जैसी बीमारियों की शुरुआत हो रही है। ऐसे में आप कुछ चीजों का ध्यान दें और अपनी इन प्रॉब्लम को दूर करें। सबसे पहला चीज, आप अदरक, हल्दी, तुलसी, काली मिर्च और शहद का काढ़ा बना के दिन भर में 2 बार लें। दूसरी चीज, जलनेती और फेशियल स्टीम विथ यूकेलिप्टस ऑयल, ये चीज आप फॉलो करें। तीसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, आप एसपीपीसी पतंजलि वेलनेस जो कि दिल्ली में स्थित है वहां आए और 7 डेज का डिटॉक्स प्रोग्राम ज्वाइन करें और अपनी इन प्रॉब्लम्स को बाय बाय करें।